सत श्री अकाल जी साਰਿਆਂ ਨੂੰ। मुझे पिछले 4-5 साल से खांसी की प्रॉब्लम थी। मौसम चेंज होता था तो खांसी की प्रॉब्लम शुरू हो जाती थी और 2-2 3-3 महीने 1.5 महीना ऐसे ही रहती थी। दवाई वगैरह लेने के बावजूद भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। दवाई खानी फिर भी खांसी एज़ इट इज़ लेटते समय या काम करते समय एकदम से छिड़ती थी और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। और कई बार मन टोटली खाने की नसें वगैरह भी मतलब खाना खाना भी मुश्किल हो जाता था। गले में दर्द वगैरह होनी शुरू हो जाती थी खांस खांस के। फिर मुझे पंचतत्व चिकित्सा के बारे में पता चला। उन दिनों मेरे पाँव में एक दाना सा बना हुआ था जो कि हर साल एक बार या 2 बार मुझे पाँव में हो जाता था, जहाँ चप्पल का स्टेप आता था वहाँ पे। और फिर दवाई वगैरह लेने के बाद अपने आप थोड़ा फ़र्क पड़ता था, बट हर साल ये प्रॉब्लम आती ही रहती थी। और खांसी की प्रॉब्लम मुझे एज़ इट इज़ चलती रहती थी। मौसम चेंज होता था तो प्रॉब्लम हो जानी। अब इस बार मुझे 2-3 महीने पहले पता चला था पंचतत्व चिकित्सा के बारे में। तो मुझे ऑनलाइन ट्रीटमेंट दिया गया। मैंने कांटेक्ट किया तो मुझे ऑनलाइन ट्रीटमेंट दिया गया उसके बारे में। सिंपल सा उन्होंने बताया था कि ऐसे आप डेली इलाज किया करो। कलर थेरेपी वगैरह है उनकी, या फिर एक्यूप्रेशर पॉइंट के अकॉर्डिंग कुछ कुछ मेथी दाना वगैरह लगाने को देते हैं, बताते हैं। तो वो हम अपने आप ही घर पे सारा ट्रीटमेंट कर सकते हैं जैसे जैसे वो बताते हैं ऑनलाइन। तो ऑनलाइन बताने के अकॉर्डिंग मैंने जब स्टार्ट किया तो खांसी की प्रॉब्लम मुझे स्टार्टिंग में तो थोड़ी रही, बट इस बार फर्स्ट टाइम था कि मौसम जब चेंज हुआ है तो मुझे कोई इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं बढ़ी और अब मेरी प्रॉब्लम बिल्कुल सही है। फर्स्ट टाइम आफ्टर 5 इयर्स मैं कह सकती हूँ कि मुझे ये प्रॉब्लम से छुटकारा मिला है। और अब अगर खांसी थोड़ी बहुत हो भी जाती है, सर्दी लग भी जाती है सर्दी का मौसम होने के कारण, तो खान सिंपल हम शिकंजी वगैरह पीते हैं नमक की और गर्म पानी की, तो उससे मुझे फ़र्क पड़ जाता है काफ़ी। और खांसी की मेरी प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो गई है। फिर दूसरा, मेरे जो पाँव में दाना था इस बार वो भी मैंने अपना विदाउट एनी मेडिसिन ट्रीट किया है। कोई मेडिसिन नहीं ली उसकी, तो उसी ट्रीटमेंट के अकॉर्डिंग जैसे मुझे बताया गया था मैं वैसे ही करती रही और अपने आप वो भी प्रॉब्लम मेरी ठीक हो गई। और एक मुझे हफ्ता पहले की बात है कि गर्दन के यहाँ बैक साइड में काफ़ी पेन होनी शुरू हो गई थी एकदम से। तो इसके बारे में भी मैंने बात की तो मुझे बताया गया था कि आप ऐसे कलर थेरेपी थोड़ा ट्राई कीजिए। और जिस दिन मैंने लगाई थी 2-3 दिन मेरा बुरा हाल रहा था। मैंने कोई मेडिसिन तो ली नहीं थी मुझे, क्योंकि अब मेडिसिन पे विश्वास भी नहीं है जब से मैंने पंचतत्व चिकित्सा स्टार्ट की है। तो जो भी रोग हम बिना मेडिसिन के ट्रीट कर सकते हैं, हाँ, तो उनमें मेडिसिन की हमें क्या ज़रूरत है। तो मैंने उसी के अकॉर्डिंग कलर थेरेपी जैसे उन्होंने बताया था तो ट्राई की। दोपहर को मैंने स्टार्ट की थी और अगले दिन सुबह तक बिना किसी मेडिसिन के बिना किसी और क्रिया के मैंने अपनी जो यहाँ पेन हो रही थी गर्दन में वो भी ट्रीट हो गई। मतलब सुबह तक काफ़ी हद तक 50% 60% तक फ़र्क पड़ गया था मुझे। और 2 दिन में मुझे पता ही नहीं चला कि मेरे यहाँ पे कोई प्रॉब्लम थी। तो मैं आप लोगों को यही साथ ही यही शेयर करना चाहती हूँ, यही अपील करना चाहती हूँ आपसे कि आप सब भी पंचतत्व चिकित्सा को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। इसके बहुत फ़ायदे होते हैं, कोई नुकसान नहीं है। और एक मैं अपने बेटे के बारे में शेयर करना चाहती हूँ। मेरे बेटे को 3-4 साल पहले होली के दिनों में एक पता नहीं कलर से पता नहीं किस चीज़ से प्रॉब्लम हो गई थी और यहाँ पे रैशेज़ हो गए थे काफ़ी। तो उसको हम जब डॉक्टर के पास लेके गए थे उन्होंने प्रॉपर इसको इंजेक्शन दिया था। और इंजेक्शन देने के बावजूद भी हमें कम से कम उसको 10-12 दिन तक दवाई देनी पड़ी, तो थोड़ा थोड़ा उसको फ़र्क पड़ा था। और 10-12 दिन तक उसका बहुत बुरा हाल था। तो यहाँ पे फेस पे वो हमेशा गीला कपड़ा रखता था ताकि उसको थोड़ा आराम मिले। बट इस बार जब उसे ये प्रॉब्लम हुई तो हफ्ता पहले हुई थी, तो मैंने इसके बारे में भी पंचतत्व चिकित्सा के बारे में पूछा तो उन्होंने मुझे बताया कि आप सिर्फ 1-1.5 दिन के लिए उसको जस्ट फ्रूट्स और नारियल पानी के ऊपर रखिए और कुछ भी खाने को नहीं देना, बाहर की कोई चीज़ नहीं देनी। और आप मानोगे नहीं कि उसको जो ट्रीट किया मैंने उसी के अकॉर्डिंग, फ्रूट और नारियल पानी के अकॉर्डिंग, तो 1 दिन में ही उसके सारे रैशेज़ वगैरह ख़त्म हो गए। उसकी जो पेन हो रही थी वो भी बिल्कुल ठीक हो गई और अब वो बिल्कुल ठीक है। और बहुत खुशी होती है कि बिना मेडिसिन के इस बार फर्स्ट टाइम बेटे को भी प्रॉपर ठीक किया है।
और पंचतत्व चिकित्सा बहुत ही लाभकारी है सबके लिए, किसी भी प्रॉब्लम है हम इसको यूज़ कर सकते हैं। आप ट्राई कीजिए, सबको इससे बहुत फ़ायदा होता है। थैंक यू। चिकित्सा आप नीचे दिए गए एड्रेस पे आकर व्यक्तिगत भी ले सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप ऑनलाइन सेवा का भी लाभ उठा सकते हैं। पंचतत्व चिकित्सा को अपनाएं और स्वस्थ रहें। धन्यवाद।